अरे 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 बच्चों, क्या हो गया? आप लोग रो क्यों रहे हो? हमें नए खिलौने चाहिए। नए खिलौने चाहिए? अरे आप रो क्यों रहे हो? मैं आपके लिए ना बहुत सारे खिलौने पहले ही खरीद के ला चुका हूँ। सच में? हाँ, क्योंकि मुझे पता था कि आप बच्चों को खिलौने चाहिए और इस सिलेंडर के अंदर बहुत सारे खिलौने हैं, तो फटाफट से खोल लो इसे। ये वाओ पूरा भर रहा है। कितनी बड़ी जल्दी में, इतनी प्यारी, इतनी सुंदर, मेरे को बहुत अच्छी लगी। और इससे मैं अपने दोस्तों के साथ खेला करूंगा। और क्या करोगे इसके साथ? मट्टी भर के दूसरों के घर पहुंचाया करूंगा। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। अब लवी तुम देखो, तुम्हें क्या मिलेगा? वाओ इलेक्ट्रिक ट्रेन, इससे मैं अपनी नानी के घर पे जाया करूंगा। ये तो बहुत सुंदर इलेक्ट्रिक ट्रेन है, हाँ बहुत ही कलरफुल। अब देखते हैं कि अमन को क्या मिलेगा। बहुत अच्छी निकली है लवी की तो, मेरी किस्मत में नहीं है। इसमें बहुत सारे टॉयज हैं। ओ वाओ ये डंपर कितना अच्छा है, इसके आगे शेर भी बन रहा है। हाँ, अब मैं अपनी जेसीबी ना इसके डंपर में मट्टी वाला करूंगा और ये दूसरों को दे देगा। और इसमें कितने सारे रंग हैं, येलो, ऑरेंज और ये स्काई ब्लू, वाइट। ये तो बहुत प्यारी है डंपर आपका। अब बारी है करण की। अब देखते हैं करण के में क्या निकलेगा। ऑटो, टम्पू चलाएंगे हम तो, टम्पू चलाएंगे मंगरी कुमारी पे टम्पू। मजाक बहुत हो गया, बहुत बड़ा टम्पू है ना। इससे में क्या करोगे आप? कमाई कैसे? सवारी से। वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। ये अब बारी है लवी की। अब देखते हैं लवी के में क्या निकलेगा। जल्दी जल्दी से लवी देखो। वाओ एम्बुलेंस। इसका तो टायर टूटा हुआ है, बट आप इसे ना हॉस्पिटल में ले जाके डॉक्टर से ठीक करा लेना। ठीक है, इस समय ना मैं मरीजों को पहुंचाया करूंगा उनकी डेस्टिनेशन पे, और वो सही हो जाएंगे हॉस्पिटल में। अरे बहुत वाह। अच्छा टेम्पू है इनका, एम्बुलेंस है बहुत अच्छी। हाँ, अब अमन की बारी। देखते हैं अमन के में क्या निकलेगा। जल्दी से देखो अमन, क्या निकलेगा आपके में। वाह मेरे में बुलेरो पिकअप, ये बहुत अच्छी है। इसमें मैं सामान भरा करूंगा, जगह जगह पे डाल के आया करूंगा। अरे वाह। अब करण तुम देखो क्या मिलेगा तुम्हें। ये 4x4 था, इससे तो मैं अपनी फैमिली के साथ जाया करूंगा और ऑफ रोडिंग भी करा करूंगा। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। अब देखो लवी क्या निकला। ऑफ-रोडिंग करके दिखाऊं? अरे वाह। अब देखते हैं लवी क्या निकलेगा लवी के पास। जल्दी जल्दी, क्योंकि बहुत सारे टॉयज हैं इसमें सिलेंडर में। वाओ ये ट्रैक्टर, इससे मैं पता है मैं ईंट भरा करूंगा और घर घर पहुंचाया करूंगा। हम तीनों भाई मिलकर काम करेंगे। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। अब अमन देखो क्या निकलेगा। वाओ ये इतनी अच्छी मेट्रो, इसको ना मैं चलाया करूंगा और पैसे कमाया करूंगा। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है अमन। और इसके ऊपर देखो ये क्या लग रहा है पता नहीं, पर ग्रीन कलर का है, बहुत अच्छा लग रहा है। ये है ढक्कन। अब बारी है करण की। अब देखते हैं करण के क्या निकलेगा। बच्चों के बड़े बड़े गिफ्ट निकलते हुए जा रहे हैं। पुलिस कार, मुजरिम को पकड़ने का एक्सपर्ट। अरे वाह। ये है पुलिस का, और ये मेरे बाबा का सपना था कि मैं पुलिस बनूं। अब मेरे बाबा का सपना सच हो जाएगा। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। आयुष, लवी, अब तुम्हारी बारी। देखते हैं क्या निकलेगा। वाह ये स्कूल बस, इससे मैं बच्चों को स्कूल छोड़ा करूंगा और इसका कलर है ग्रीन। अरे वाह, सच में ये तो ग्रीन कलर की बहुत प्यारी स्कूल बस है। पढ़ाई करना अच्छी बात है। हाँ, अब अमन की बारी। अब देखते हैं अमन के में क्या निकलेगा। ओ मेरे में ये कार निकली, ये कौन सा है? इनोवा। ये देखो इस पे लिखा है। वाह, ये नोवा गाड़ी बहुत अच्छी होती है, कंफर्टेबल। और ये 7 सीटर भी है और इसको मैं चलाया करूंगा। ये तो मेरे को लग रहा है ये टोयोटा की है। हाँ।
इस पे देखो ये लोगो छप रहा टोयोटा का। वाह, और ये 7 सीटर है, इसको मैं चलाया करूंगा और पैसे कमाया करूंगा। अरे वाह, बहुत अच्छी बात है। अब करण तुम्हारी बारी है। ओपन है जी ऊपर से, और ये बहुत अच्छी भी लग रही है। इससे मैं तो अपने दोस्तों के साथ पार्टी करने जाऊंगा, कैंपिंग पे जाऊंगा, वो जंगल सफारी होती है वहाँ हाँ, पर भी जाऊंगा। अरे वाह, बहुत अच्छी बात है। अब लवी देखो क्या निकला तुम्हारे पास। वाओ, हेलीकॉप्टर! इससे मैं दुश्मनों को मारा करूंगा। ये तो बहुत अच्छा हेलीकॉप्टर है। हाँ, और इसमें मिसाइल भी लगी हैं। छू। वाह, और ये नीले रंग का है। इसकी एक मिसाइल रेड और मिसाइल ग्रीन, इसके टायर वाइट। अरे वाह। अब अमन तुम निकालो, क्या निकला तुम्हारे पास। वाओ, ये स्कूटर! इसके साथ मैं अपने दोस्तों के साथ खेला करूंगा। हाँ, शेयर कर करके। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। अब करण तुम्हारे पास क्या निकला। ये देखो, ये एक रिक्शा है। इस पे स्पाइडरमैन किसी को बुला रहा है, आओ आओ चलो मेरे रिक्शे पे बैठ के सवारी करो, चलो चलो। बहुत अच्छा। पीछे तो इसका स्पाइडरमैन का वो भी लग रहा है, और इस पे फैमिली भी बैठी है। पहले से ही सवारी बैठी हुई है। हाँ, फिर भी बुला रहा है, चले झूम। अब लवी की बारी, देखते हैं लवी के में क्या निकला। अब बस थोड़े से टॉयज रह गए सिलेंडर के अंदर। वाह, ये हाउस! इसमें मैं अपनी फैमिली के साथ रहा करूंगा। और ये कितना अच्छा हाउस है। इसका कलर है येलो, और इसके देखो गेट, इनका कलर है ग्रीन, और विंडो भी है इसमें ग्रीन कलर की। हाँ, अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। अब अमन देखते हैं क्या निकलेगा आपके पास। ये मोर, ये तो नाच रहा है। वाह, ये तो बहुत प्यारा मोर है, बहुत सुंदर मोर है। और इसने अपने पंख भी खोल लिए हैं, और ये वाइट कलर का है। वाह, करण अब तुम्हारे में क्या निकला देखो। ये वाली ट्रेन, इसके पीछे टेंडर्स का लोगो भी लगा है, और इसमें कलर है पिंक, लाइट पिंक, स्काई ब्लू, डार्क पिंक। वेरी गुड। अब इससे क्या करोगे आप। इससे मैं अपने, जैसे कि मेरी दादी, मेरी नानी, मेरी मामी का घर होता है, हाँ, हाँ। वहाँ पर जाया करूँगा। और ये रोडवेज है, दिखाऊं। अरे वाह। ट्रेन है वो। अब लवी तुम्हारी बारी, देखते हैं क्या निकलेगा। वाह, ये स्कूटर! पर ये स्कूटर से चलाते चलाते गिर गया था, इसका एक हाथ ही टूट गया। कोई बात नहीं, हम डॉक्टर के पास जाके ठीक करा लेंगे। हाँ। अब देखते हैं अमन के में क्या निकलेगा। वाह, मेरे में भी एक हेलीकॉप्टर, और ये कितना अच्छा है, अलग अलग रंग का। अब बारी है करण की, देखते हैं करण के में क्या निकला। जल्दी से करण। ये मैकेनिक वाली डॉल, इसके पास टायर, और ये बस का सामान भी निकला है। अरे वाह, तो बच्चों आपके पास बहुत सारे टॉयज हो गए हैं। अब आप लोग खुश हो ना। हाँ। ठीक है, बाय बाय। बाय।